टूनी बिन माँ की बच्ची थी जो अपने पिता बंटी के साथ रहती थी। बंटी कबूतर एक किसान था। उसने टूनी के लिए दूसरी माँ लाने का विचार किया। उसने दूसरी शादी कर ली, पर बंटी कबूतर की दूसरी बीवी भूरी चिड़िया टूनी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। एक दिन, टूनी, पूरे दिन तुम क्या करते रहती हो? बस मुफ्त की रोटियां तोड़ते रहती हो। कुछ काम धाम है या नहीं? बोलो माँ, आप क्या काम करवाना चाहती हैं? मैं सब कर दूंगी। ये ले पैसे और बाजार जाकर सब्जी मंडी से कुछ सब्जियां ले आ। ठीक है माँ। टूनी सब्जियां लेने चली जाती है। जब वो सब्जी लेकर वापस आती है तो आज तो सब्जी बहुत महंगी थी माँ। सारे पैसे उड़ा आई क्या? माँ, आज सब्जी मंडी में सब्जी महंगी होने की वजह से थोड़ी ही सब्जियां मिल पाई हैं। सब्जी महंगी थी या उन पैसों से चाट पकौड़ी खा ली? मैं सब जानती हूँ। थोड़ी सी ढील दी नहीं कि तेरी उड़ान शुरू हो जाती है। नहीं माँ, मैं सच कह रही हूँ। मैं कुछ नहीं खाया। चल खाना बना। कुछ बनाती नहीं, बहस करवा लो बस इससे। पता नहीं कब तक मुंह डलेगी मेरी छाती पर। टूनी रसोई में खाना बनाने चली जाती है। मुझे कैसे कैसे न कैसे करके इस चिड़िया से पीछा छुड़ाना होगा। तभी भूरी को एक उपाय सूझता है। भूरी अपने सोने का हार टूनी के घोंसले में छुपा देती है। सुनो जी, मेरे सोने का हार नहीं मिल रहा है। यही कहीं होगा, तुमने रख दिया होगा और रखकर भूल गई हो। नहीं जी, मैं चारों तरफ देख लिया है, पर मुझे कहीं नहीं मिल रहा। बस टूनी का घोंसला रह गया है, उसकी तलाशी लेनी है। ये कैसी बात कर रही हो? आखिर टूनी तुम्हारा हार क्यों चुराएगी? मैं कब कह रही हूँ कि टूनी ने हार चुराया है, लेकिन एक बार तलाशी लेने दो, क्या जाता है। भूरी टूनी की घोंसले की तलाशी लेती है। वहाँ उसे अपने सोने का हार मिल जाता है, क्योंकि ये हार भूरी चिड़िया ने ही वहाँ पर रखा था। देखो, मैंने कहती थी मेरे सोने का हार इसने ही चुराया है। अब तो सब आपकी आंखों के सामने है। अब तो विश्वास हो गया ना कि टूनी चोर है। इसकी नज़र हमेशा मेरे सोने के हार पर रहती थी और आज तो इसने चुरा भी लिया। टूनी, ये क्या है? तूने अपनी माँ का हार क्यों चुराया? तुझे किस बात की कमी थी जो तूने ये सब किया? नहीं पापा, मैंने हार नहीं चुराया। मुझे नहीं पता ये हार कहाँ से आया। मैं भला हार क्यों चुराऊंगी? पर ये तो मेरे आंखों के सामने ही तेरे घोंसले से निकला है। अगर ये तूने नहीं चुराया तो ये तेरे घोंसले में कैसे निकला? एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। या तो ये इस घर में रहेगी या फिर मैं। अगर कल को इसने मेरा कोई और सामान चुरा लिया तो मैं तो कंगाल हो जाऊंगी। नहीं पापा, मैंने कुछ नहीं किया। मुझे घर से मत निकालो। आज के बाद मैं कोई शिकायत का मौका नहीं दूंगी। माँ, मुझे घर से मत निकालो। मैं घर का सारा काम करूंगी। बंटी चुपचाप वहाँ पे खड़ा देखता रहता है। वह कुछ नहीं बोलता। टूनी अपनी आंखों में आंसू लिए वहाँ से निकल जाती है और रोते रोते एक जंगल की ओर चल पड़ती है। तभी टूनी को एक खरगोश दिखाई देता है जो झाड़ियों में फंसा होता है। ये खरगोश तो बहुत ही खूबसूरत है, पर ये तो झाड़ियों में फंसा हुआ है। मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। टूनी झाड़ियों से खरगोश को निकाल देती है। खरगोश जंगल की ओर भागता है। टूनी भी खरगोश के पीछे पीछे घने जंगल में पहुंच जाती है। अरे, मैं ये कहाँ आ गई? मैं तो घने जंगलों में फंस गई हूँ। इस जंगल में बहुत सारे जंगली जानवर भी होंगे। अब मैं क्या करूँ? टूनी उदास होकर
वहीं पर बैठ जाती है। ऐसे बैठने से कुछ नहीं होगा, मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। मैं वापस घर भी नहीं जा सकती हूँ, मेरा तो कोई ठिकाना भी नहीं है। मुझे यहीं पर रहना होगा, इसी जंगल में। पर मैं इस जंगल में जंगली जानवरों के बीच कैसे रहूंगी? अच्छा है कि कोई जानवर मुझे खा जाए, क्योंकि अब मेरा जीना बेकार है। पापा ने मुझे घर से निकाल दिया और माँ मुझे छोड़कर चली गई है। अब मैं जीकर भी क्या करूँगी? टोनी ऐसा सोच ही रही थी कि खरगोश भी वहाँ आ जाता है। टूनी, तुम बहुत अच्छी चिड़िया हो। तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो? तुम्हें अभी और जीना है। टूनी चौंक जाती है। टूनी, चौंको मत, मैं बोलने वाला खरगोश हूँ। तुमने मेरी जान बचाई है। तुम बिना चिंता के इस जंगल में रह सकती हो। यहाँ पर रहने में मैं तुम्हारी मदद करूँगा और तुम्हारी रक्षा भी करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद खरगोश जी, लेकिन मुझे इस जंगल में रहने के लिए घर की जरूरत होगी। मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। इसमें मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। यहाँ पास में ही बहुत सारे पेड़ हैं और बहुत सारा मिट्टी का ढेर रखा हुआ है। इससे तुम अपना मिट्टी का घोंसला बना सकती हो। जाओ, वहाँ से मिट्टी लेकर आओ। उस मिट्टी से तुम्हारा बहुत खूबसूरत सा घर बनेगा। यह सुनकर टूनी बहुत खुश हो जाती है। वह मिट्टी पेड़ के पास से ले आती है और एक बहुत ही सुंदर घर बनाती है, जो बहुत ही खूबसूरत होता है। उसके बाद टूनी उस घर में खुशी खुशी रहने लगती है।